ये एटीवी जा रही है मुंबई महाराष्ट्र बीच के लिए एंड बीच पे चलाने के लिए यार बड़ी एटीवी होनी चाहिए क्योंकि बड़े टायर्स होने चाहिए। उधर रेत रहती है, सैंड रहती है। तो हमारे एक कस्टमर थे, उन्होंने हमारी रील देखी थी और उधर से हमें वीडियो कॉल किया एंड उनको फिर हमने ये एटीवी बताई। 300 सीसी की पैंथर बिग साइज में आती है शाइनिंग बॉडी के साथ में। तो यार वीडियो कॉल पे देखते ही उन्हें गाड़ी पसंद आ गई एंड उन्होंने फाइनल पूरा पेमेंट किया एंड हम तत्काल उनकी गाड़ी डिस्पैच कर रहे हैं। अगर आपको ये 300 सीसी पैंथर चाहिए तो आप कमेंट करें पैंथर एंड आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपके डीएम में मिल जाएगी।